एक कौवे की ऐसी क्या मजबूरी होती है कि वो खुद को चींटियों से कटवाता है। दरअसल जब कभी कौवे को लगता है कि उसके पंखों में कीड़े और पैरासाइट वगैरह हो गए हैं, तो वो तुरंत चींटियों के घर जाकर उन्हें डिस्टर्ब करने लगता है, जिसके रेस्पॉन्स में चींटियां कौवे को काटती है और साथ ही फॉर्मिक एसिड की पिचकारी छोड़ती है, जिससे पंखों में लगे सारे पैरासाइट मर जाते हैं, क्योंकि फॉर्मिक एसिड कौवे के लिए नेचुरल पेस्टिसाइड का काम करता है। इसीलिए हर कौवा टाइम टू टाइम चींटियों के सर्विस सेंटर जाकर अपनी बॉडी की सर्विस करवाता है।